हाय दोस्तों, मैं आज आपके सामने लाया हूँ Xiaomi का नोट 4। जी हाँ, Redmi नोट 4 है ये। इसकी मैं अनबॉक्सिंग कर चुका हूँ। डिलीवरी के ही समय मैं इसकी अनबॉक्सिंग कर चुका था, क्योंकि मुझे विश्वास नहीं था कि मेरा फ़ोन आएगा कि नहीं आएगा। इसलिए मैंने इसे तुरंत ही कैमरे के सामने, इसके पहले भी मैंने इसकी अनबॉक्सिंग कर चुकी है, पर मैं इसकी अनबॉक्सिंग रिटर्न कर रहा हूँ। हाँ मेरे दोस्तों, ये है मेरा बिल। ये फ्लिपकार्ट से मैंने ऑर्डर किया है इसे, और इसकी मैं अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूँ आपके सामने। ये पहले का ऑलरेडी खुला हुआ है, बस मैं आपको इसमें से मतलब कि निकाल के दिखाना चाहता हूँ। मुझे डर था कि इसकी इसमें कोई खाली नहीं लिख रहा, क्योंकि मैं फर्स्ट बार मोबाइल ऑर्डर किया था फ्लिपकार्ट से। ये देखिए, मॉडल इन इंडिया, इस पर इसका फीचर्स दिया रहा हुआ है। ये उसका एमआई नंबर हुआ, आप देख सकते हैं। आप देख रहे हैं कि इसमें पूरा फीचर्स दिया ही हुआ है। और मैंने इसका सील देखिए, इधर से काट चुके हूँ सील, पर मैं इसको वापस आपको दिखाना चाहता हूँ। इसमें कुछ फीचर्स देखिए, इसमें दिया हुआ है 2.0 GHz का प्रोसेसर दिखाया जा रहा है इसमें बहुत बहुत सारे फीचर्स दिए हुए हैं, जो आपको जब आप ऑर्डर करके यूज़ करेंगे तब आपको समझ में आ जाएगा। दोस्तों, ये रहा 32 GB। इसमें देखिए दोस्तों, ये जो है, इस पे 4 लिखा हुआ है, रेडमी का नोट 4। और इसके फ्रंट पे भी 4 लिखा हुआ है। देखिए, ध्यान से देखना तब दिखेगा। ये देखिए, बड़े से आकार में लिखा हुआ है 4। और ये रहा मेरा फ़ोन, रेडमी का नोट 4, आपके सामने दिखा रहा हूँ। ये रहा दोस्तों, ये रहा मेरा रेडमी का नोट 4। 32 GB इंटरनल है इसका, 3 GB रैम है, जो मुझे 10,000 का पड़ा हुआ है। मैंने इसको ऑलरेडी यूज़ किया है। ये देखिए, एमआई की तरफ से स्टिकर मिला था मुझे फ़ोन के साथ, जो मैं लगा दिया हूँ इसमें ऑलरेडी। ये देखिए, उसका कैमरा है ये एमआई का 4 है। इसे स्पीकर है, माइक, बहुत स्लिम सेट है ये। दोस्तों, हाथ में पता नहीं चलता, ये कुछ इस पे हम जिस पे जानकारी लेते हैं। और ये रहा चार्जर। दोस्तों, चार्जर बहुत अच्छा है ये, पर बट चार्जर Xiaomi का चार्जर बहुत ख़राब होता है, क्योंकि जलता बहुत जल्दी जल जाता है। दोस्तों, अगर आप मोबाइल ले रहे हैं Xiaomi का, तो आपको चार्जर 2 रखना होगा, जिससे जो जल जाता है कि वापस मैं कर चुका। दोस्तों, मैं इसमें सिम कार्ड डाल चुका हूँ। ये फिंगरप्रिंट लॉक है, मैं फिंगरप्रिंट से इसको खोल रहा हूँ। ये देखो दोस्तों, ये बहुत अच्छा फ़ोन है, बहुत फास्ट भी चलता है। इसमें अभी तक हैंगिंग प्रॉब्लम नहीं आई जब से मैं यूज़ किया हूँ। जो मैं करता हूँ वो तुरंत होता है ओपन। इसके सामने मेरा एक वीवो का फ़ोन है, जिससे रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ। इसका कैमरा ही बहुत अच्छा है। आपको मैं कैमरा दिखाता हूँ। आपको पहले मैं इसका पूरा डिटेल समझा देता हूँ क्या क्या है इसमें। देखो, बहुत स्लिम सेट है ये। इसके सेटिंग में जाके मैं आपको चीज़ दिखाता हूँ। देखो, मैं जैसे जैसे कर रहा हूँ, वैसे वैसे ये हो रहा है तुरंत। नो हैंग, नो कुछ। बहुत मस्त है ये फ़ोन। मुझे मुझे अभी अच्छा लग रहा है, मैं भी अभी यूज़ कर रहा हूँ। बहुत अच्छा है ये फ़ोन। दोस्तों, इसका कैमरा मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखो, जिस कैमरे से मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, वो Vivo V5 है। और ये है जो मेरा Xiaomi का Redmi Note 4, जिससे मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ। ये देखो, मेरा Xiaomi का कि बहुत अच्छी क्लियरिटी दी हुई है इसमें। क्लियरिटी के हिसाब से कैमरा इसका बहुत अच्छा है। आप भी मैच कर सकते हैं। ये जो येलो कलर की लाइंस दी हुई है फ्लिपकार्ट के पॉलीटिप में, और इसको देख लीजिए आप। दोस्तों, मैं इसका उसका अबाउट दिखाना चाहता हूँ। सेटिंग पे गए, फिर अबाउट फ़ोन। ये रहा दोस्तों, ये फ़िलहाल में आप देख रहे हैं
ये 7 पॉइंट हो चुका है मेरा। 3 GB रैम दिखाई दे रहा है इसमें, और उसमें दिखा रहा है 12 GB यूज़ कर सकते हो, पर 23 GB यूज़ कर सकते हो। 23 GB में कुछ ऐप्स भी रख चुका हूँ और कुछ मूवीज़ भी है मेरे, इसके वजह से ये 12 GB दिखा रहा है। देखो 7.09 में है ये वर्जन इसका। ये फ़ोन बहुत फास्ट है, और इसमें मैं कम से कम बहुत सारे एप्लीकेशन, और इसका पूरा अगर मैं एप्लीकेशन भी इंस्टॉल कर सकता हूँ, गेमिंग करता हूँ तो भी ये हैंग नहीं होता थोड़ा सा भी। दोस्तों फ़ोन बहुत अच्छा है, आप भी ज़रूर लें फ़ोन। दोस्तों अगर मेरा चैनल आप सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर दें, और प्लीज़ लाइक ज़रूर करें, कमेंट भी ज़रूर करें अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा या फिर नहीं लगा।